हेलो फ्रेंड्स, तो बहुत-बहुत स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिव्यू करेंगे मैग्नेटस टी सिरप की। तो फ्रेंड्स, ये जो मैग्नेटस टी सिरप है किस बीमारी में इस्तेमाल होती है, इसका डोज़ क्या है, इसका प्राइस क्या है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिल जाएगा। सबसे पहले आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे मेडिसिन रिलेटेड वीडियो हम अपलोड करेंगे, आपसे नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए बिना वक्त गवाए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो देख रही है मैग्नेटस टी सिरप है ये, इसको मैनकिन कंपनी द्वारा इसको बनाया जाता है और इसका कीमत है 110 रुपया। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इसके अंदर क्या कॉम्पोजिशन डाला है। कॉटन फास्फोट आईपी 10 mg दिया गया है इसमें। एंड ट्रिप्रोलिडिन हाइड्रोक्लोराइड आईपी 1.25 mg दिया गया है इसमें। तो फ्रेंड्स, ये एक कफ सिरप है। आपका जब बहुत सारा खांसी होती है, खांसी रुक नहीं रहा है, बहुत दिन से खांसी है, आपका ड्राई कफ है, अब बहुत सारा खांसी का दवाई पी लिया है लेकिन आपका खांसी नहीं कमी, तो उन समय में आपका ये सिरप इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि आपका खांसी रुक नहीं रहा है, खांसी के साथ साथ आपका छाती में दर्द होती है, खून निकल के आती है, तो बहुत सारा खांसी होती है मतलब, तो उस समय आपका डॉक्टर ये सिरप प्रिस्क्राइब करती है। जब आपकी खांसी नहीं कमती है तो उसके बाद ये सिरप लिखती है। और ये सिरप का एक खासियत है, आपका जब भी ये सिरप पीने के बाद तुरंत आपका रिलीफ मिल जाएगा। और इसका जो रिजल्ट है बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। और आपका ये सिरप किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा, लेकिन आपका डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन होना चाहिए, नहीं तो आपका ये सिरप नहीं मिलेगा। कुछ लोग ना तो इस सिरप का गलत इस्तेमाल करते हैं, गलत इस्तेमाल करने के बाद नशा करते हैं, तो आपको ये सिरप नहीं मिलेगा। डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन होना चाहिए आपका ये सिरप लेने के लिए, और आपका ज़रूरत है तो आपको प्रिस्क्राइब करती है ये सिरप। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इसका डोसेस की क्या होता है। तो फ्रेंड्स, इसका जो डोज है फ्रेंड्स 2 चम्मच करके यानी 10 ml करके सिर्फ रात को ही लेनी होती है। अगर ज़्यादा खांसी होती है तो डॉक्टर प्रिस्क्राइब करती है, दिन में 3 बार भी प्रिस्क्राइब करती है। तो फिर इसका कुछ साइड इफेक्ट भी है, जैसे कि ये सिरप पीने के बाद आपका हार्ट बीट बढ़ जाता है और नींद आती है, हेडेक होती है और बॉडी वीकनेस होती है। तो फ्रेंड्स, इस दवा से बच्चे से दूर रखें। तो फ्रेंड्स, ये थी छोटी सी जानकारी मैग्नेटस टी सिरप की। तो ऐसे ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये वीडियो आपका अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।